नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मा केयर चैनल में। आज हम बात करेंगे कफ सिरप के बारे में, जिसमें फेनहाइड्रामाइन, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट है। यह खास सिरप खांसी, बलगम, गले की खराश और नाक बंद में बहुत ही अच्छा रोल देता है। इसकी डोज के बारे में बात करते हैं तो इसका डोज एडल्ट में 10 ml 2 टाइम करते हैं। 6 से 12 साल के बच्चों में 5 ml 2 टाइम लेते हैं। 2 साल के बच्चों में इसका प्रयोग नहीं करते हैं। यह एक सीरोलॉजी की दवा है और इसको डॉक्टर की निगरानी में ही प्रयोग करते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।